अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको सिखाऊंगी फ्रोज़न रोटी बनाना। रोटी को कैसे फ्रीज़ करते हैं। उसके लिए मुझे काफ़ी लोग फरमाइश कर रहे थे और ख़ास तौर पे हुमैरा ने मुझसे फरमाइश करी थी कि आप प्लीज़ रोटी बना के फ्रीज़ करना सिखा दें ताकि आसानी रहे। तो इसके लिए जो है मैं आज आपको सिखा रही हूँ। मैंने 1 किलो आटा लिया है और इसमें तकरीबन 1 से 1.5 चम्मच जो है वो मैं सॉल्ट लूँगी और थोड़ा सा इसमें ऑयल डालती हूँ मैं। ऑयल या घी आप ऐड कर लें, उससे ये होता है कि रोटी नरम रहती है और पानी जो आप आटे के लिए लेंगी वो थोड़ा हल्का बिल्कुल नीम गर्म होना चाहिए, ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गरम भी अगर लेते हैं तो बहुत से लोग कहते हैं कि उनका आटा जो है वो ख़मीरा हो जाता है। लेकिन ये वैसे भी हमें रोटी बना के आटा गूंद कर फ़ौरन ही इसकी रोटी बना के फ्रीज़ करनी है, तो इसमें ऐसा कोई मसला नहीं होगा। तो इसमें पहले जो है मैं आटा पहले भी आपको गूंदना सिखा चुकी हूँ, इसलिए मैं आपको थोड़ा बता देती हूँ कि आटा किस तरीके से गूंदना है। पहले आटे को आप आहिस्ता आहिस्ता पानी डाल के एक साथ मिक्स कर लें। जब ये मिक्स हो जाए फिर आप इसके अंदर हाथ गीले करके इस तरीके से आप इसको 2 से 3 मिनट के लिए हाथ में गीला करके और इस तरीके से आप आटा गूंद लें। आटा गूंद के आप इसको आधे घंटे के लिए रख दें, छोड़ दें ताकि ये अच्छी तरीके से राइस हो जाए। फिर इसके बाद जो है मैं आपको ये देखें, आटा मैंने गूंद के रख दिया था, 15 से 20 मिनट हो गए। अब मैं इसके पेड़े बना लूँगी। जितनी बड़ी आपके घर में रोटी खाई जाए, किसी के घर बड़ी खाई जाती है और किसी के घर छोटी। अब ये आप एक साइज़ के पेड़े बना लें और इसकी जो है रोटियां बना के बेल के पूरी रोटी और इसको आधा कच्चा सेक के रखना है। सेक के रखेंगे तो ये होता है कि आप जब निकालेंगी तो वो आप जब तवे पे डालेंगी तो टूटेंगी नहीं। अगर कच्ची डाल देते हैं तो वो टूट जाती हैं। फिर ये जो है आधा गरम वो एक्सपर्ट ही कर सकते हैं और वो जो है ज़्यादातर ऐसा होता है कि जल्दी जल्दी में फिर हम निकालते हैं तो फिर वो मुश्किल होती है। इसलिए इस तरीके से मैं बनाती हूँ तो ये ज़्यादा सही रहती हैं रोटियाँ। अब तवा आप गरम कर लीजिए और उसमें रोटी डाल दें, पहले एक तरफ से फिर दूसरी तरफ से। एक तरफ से थोड़ी पक जाए तो आप इसको पलट लें और दूसरी तरफ से। फुल पकानी नहीं है, हाफ बनानी है। हाफ डन करके आप इसको फ्रीज कर दें और जब आप निकालें तो फिर उसको फुल पका लें, तेज़ आंच में पका लें तो वो फिर आराम से आसानी से बन जाता है। वरना जो है अगर आप कच्ची रोटी बना के आप फ्रीज करेंगी तो वो ज़रा मुश्किल होती है। देखिए इस तरह ये हाफ डन हुई हुई है आगे से और पीछे से। इस तरीके से बना के मैं रोटी फ्रीज कर दूँगी। अब मैंने ये जो रोटियां हैं वो बना ली हैं और ये मैंने एक प्लास्टिक से होती है वो काट ली है उसको चारों तरफ से, तो ये इस तरीके से वो चौकोर सा निकल आया है। वैसे तो मार्केट में ईज़िली अवेलेबल होती हैं ये सब, आपको जो ईज़िली मिल जाए आप वो उसमें बना लें। मैंने ये सेक ली हैं रोटियां तो इसलिए इसमें कोई मसला नहीं है, ये आपस में चिपकेंगी भी नहीं। इसलिए बस मैं इसको 4 to 5 एक साथ रोटी रखूँगी
और उसके बाद इसको मैं इस तरीके से कवर कर लूँगी। अब इसके ऊपर ये दूसरी, क्योंकि 5 से 6 रोटियां जो हैं वो मेरी एक टाइम में यूज़ होती हैं, तो मैं उसको इसी तरीके से बना के, ये कच्ची आधी कच्ची और आधी पक्की रोटियां हैं, और मैं आपको दिखा भी दूंगी कि किस तरीके से निकालनी है और कैसे इसको पकाना है। ये इसको निकाल के पकाने के लिए 15 से 20 मिनट पहले जो है वो आप इसको बाहर निकाल दें फ्रीज़र में से और इसको रख दें। जब ये रूम टेम्परेचर में आ जाएगी तो फिर इसको तवा गरम करके फिर उसको इसमें पकाना है। ये आसानी रहती है। ज़्यादातर जो वर्किंग लेडीज़ हैं उनके लिए भी, और बच्चे जो हैं स्कूल से आते हैं तो फिर उस टाइम बहुत सारा काम भी होता है, तो आप ये इस तरह रेडी करके रखें तो आप उसके साथ साथ आप बच्चों को खाना तैयार, सालन तैयार कर लें और उसके साथ ये रोटियां निकाल के आप इसको सर्व कर लें। गरम गरम रोटी आप घर में यूज़ कर सकते हैं। इसकी जो है, अब इस तरीके से मैंने इसको कवर कर दिया है और मैं अब इसको फ्रीज़र में रख दूँगी। ये देखिए, ये रोटी जो है ये फ्रीज़ हो गई है, और ये जो मैंने आपको बताया था कि 4 या 5 एक साथ करके रख दें, जितनी ज़रूरत हो आपकी, फिर वो आप इजीली आराम से निकाल सकते हैं। अभी ये फ्रीज़ है, और अगर आप 5 से 10 मिनट के लिए इसको निकाल के बाहर रख दें और इसके बाद जब आप इसको बनाने लगें, या अगर आपको जल्दी है तो भी आप इसको फ़ौरन निकाल कर बना सकते हैं, क्योंकि ये कच्ची नहीं होती तो ये ईज़िली बन जाती है। मैं आपको अब दिखा देती हूँ कि इसको किस तरीके से बनाना है। तवा जो है आप गरम कर लीजिए और इसके ऊपर ये रोटी रख के, ये रूम टेम्परेचर में आ जाती है तो आराम से इसको पका सकते हैं। पहले मैं इसको एक तरफ से सेकूंगी ताकि इसकी थोड़ी गरम हो जाए। अभी आप दूसरी तरफ से, कभी कभार इंसान का मूड नहीं होता, अगर ये फ्रीज हुई हुई होती है रोटी तो आप निकालें और फ़ौरन झटपट इसको बना लें। अब ये देखें, इसको मैंने इस तरफ से भी कर लिया है। अब मैं इसको किनारों से सेक लूँगी। किनारों से सेकते हुए आप आंच को तेज कर लें। ये देखें, रोटी बिल्कुल तैयार है। ये देखें, मैं दूसरी रोटी, अगर आप चाहें इस रोटी को हल्का सा घी लगा लें तो ये और सॉफ्ट हो जाती है। पहले एक तरफ से इसको गरम कर लें ताकि ये अच्छी तरीके से गरम हो जाए। वन टेबल स्पून आप इसमें घी लगा के, घी या ऑयल हल्का सा फ्राई कर लें तो ये और भी मज़ेदार लगती है कोई सालन या उसके साथ। अगर आप सिकी भी तो होती है, अगर आप इसको घी डाल के फ्राई कर लेंगे तो और नरम सी भी हो जाएगी। एक साथ आप 1 किलो आटे की, 2 किलो आटे की रोटी आराम से बना के रख सकते हैं। और दूसरा ये कि अगर आपका कभी आटा बच जाता है तो उसको नीचे फ्रिज में रखते हैं तो वो खमीरा हो जाता है, तो उसको भी आप
अगर थैली में करके फ्रीज़र में रख देंगे और फिर उसको निकाल के जब पकाना हो उससे 15 से 20 मिनट पहले निकाल लें और वो पेड़ा जो है वो आप बेल के रोटी बनाएं तो आटा कभी ख़मीरा नहीं होता। मैं अक्सर ऐसा भी करती हूँ कि अगर फ्रेश रोटी बनाऊँ और उसमें मेरा आटा जो है वो बच जाता है तो मैं उसको डीप फ्रीज़र में रख देती हूँ और फिर जब निकालना हो तो फिर मैं उसको 15-20 मिनट पहले निकाल लेती हूँ और रोटी बेल के उसी टाइम फ्रेश बिल्कुल बन जाती है। अच्छा, ये आप देख लें कि ये जो रोटी है ये फ्रीज हुई भी थी और फिर भी मैंने अब इसको बनाया है तो ये सॉफ्ट है, ये नहीं है कि ये कड़क हो गई।